तो हेलो गाइस, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आप सब कैसे हो? जो हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें। गाइस, हम आज सबकी पढ़ाई करने वाले हैं। ये देखो, ये लड़की तो मर गई, इसको मारने दो मेरे को। तू भी निकल, चल चल। ये तो पेरेंट डर गए, देख लड़का होकर डर रहा है। खड़ा हो देख लो। तो गाइस, पुलिस आने वाली है। मैप में देखो, पीछे पुलिस आ चुकी है हमारे। इस लड़की को बाहर निकालना पड़ेगा। बाहर निकल दे रहे थे। बाहर देखो भाई, पुलिस आ जाएगी। मुझे पकड़ना पड़ेगा। Is it really you? ये पुलिस वाले को मार दिया। We dated for 2.5 years. वापस जाना पड़ेगा, इनको मारना पड़ेगा पुलिस I वाले haven't seen you in months. That's because I'm over it, man. I'm not some chicken that can be caged. Get off this line. I've been looking everywhere for you. You ये fell off the पुलिस face वाला of the गाड़ी earth. में गया पास लड़की को। The letter you left. Did I not just tell you to hang up? कितनी बार आएगी लड़की नौती की नहीं। I want that back, फिर Bonnie. लड़की को No, मारना man. पड़ेगा। What we had was completely plastic. हाँ, I'm not the ये shelter पुलिस वाले lemon you कहाँ fell पीछे in love पड़ रहे हैं? with. So good. Bye. ये भाई देखो, ये Right. Worthless. बच गया। ये पुलिस वाला मेरे पीछे पड़ चुका है। इसको मारूंगा उतर के। गाइस, कमेंट करें जल्दी जल्दी। इसको मारूँ या छोड़ूं? जो मेरे पीछे पड़ रहा है। भाई, ये पुलिस वाला मुझे चुका है। नहीं, ये तो लगा गया। कितनी पुलिस वो चारों तरफ पुलिस सब वेब में लगा। चारों तरफ पुलिस आ चुकी है। ये देखो, टक्कर भी मार रहा है। इन पर गोली चल रही है और गाड़ी फूटने वाली है। गाड़ी चेंज करने में जल्दी है। चारों तरफ पुलिस। ये देखो गाइस, आगे से ठोका है पुलिस ने। गाइस, कमेंट करें हमें क्या करना चाहिए। हेल्प करो जल्दी, कमेंट करो गाइस जल्दी। और चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करो जल्दी गाइस। इनको मारना पड़ेगा पुलिस को। आ गए, अब आओ। इसको मारना पड़ेगा पुलिस और दमन नीचे उतर गाड़ी से। ये फिर कितनी बार मारेगा मैं ये देख रहा हूँ। गाइस, आप देख सकते हो, फिर से मारना पड़ेगा। This is Ronnie Q of KWA 104.2 reporting live at the latest protest happening in downtown देख Vegas. सकते हो गाइस आप। Sponsored by the Liberal White Guild Foundation, otherwise known as LWG. The mood is upbeat, gross, and everyone here is kind of lame, but at least they see something, unlike all those other assholes out there who just want to buy things up and bomb out trailers. Let's talk to one of the protesters now. So guys, What's चारों your तरफ name? पुलिस Hey हो Ronnie, चुकी है। I'm Sandy. हमें I'm यहाँ से like your बदलना पड़ेगा। hugest fan ever. फिर गाड़ी फूटने वाली है। गाड़ी चेंज करनी भी जल्दी जल्दी। आगे जाके गाड़ी चेंज करना पड़ेगा। और गाइस, हमें पुलिस ने चारों तरफ से घेर लिया है। तेरे को भी बहना था कि बीच में। देखो भाई, पुलिस के 2 गाड़ी आ चुकी है। पूरी पुलिस आ चुकी है। ये ठोक के मेरे को बच गए। गाड़ी लेके जाना पड़ेगा। गाड़ी फूटने वाली है। सो गाइस, हम मर चुके हैं। जल्दी से सब्सक्राइब करें।